अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं राशिद मेहर और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टीवी। इस वक्त मैं मौजूद हूं डीके कैटल फार्म। जमील भाई मेरे साथ हैं, तो इनसे पूछते हैं कि इस दफ़ा इनके पास कैसे जानवर हैं। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जमील भाई? अल्लाह के एहसान। राशिद भाई खैरियत है? माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त जानवर मैंने देखे यहाँ पे और बहुत डेवलपमेंट हो गई है माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह। आप इस साल लेट हो गए हैं थोड़ा ना, इसलिए आपके पास वक्त नहीं है माशाल्लाह, मसरूफियत ज़्यादा है। तो आपकी दुआ चाहिए बस। तो जमील भाई इस दफ़ा क्या पोजीशन है? अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा तो हमारे पास बहुत हैवी माल है। अल्हम्दुलिल्लाह बीमारी भी ख़त्म हो चुकी है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास तो हमने वैक्सीन शुरू में ही करा दी थी, शुक्र है अल्लाह का। जैसे ये सुना था तो हमारा तो अल्हम्दुलिल्लाह परमानेंट डॉक्टर होता है हर मंथ का, तो उसी टाइम वैक्सीन कर दी थी। कुछ जानवर आए थे लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह निकल गए, शुक्र है। तो कौन सी नस्लें हैं इस दफ़ा आपके पास? हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल है। जिस तरह आप देखें नस्ल ही नस्ल खड़ी है, नज़र आ रहा है। हाँ। जहाँ नज़र उठा रहा हूँ माशाल्लाह से। माशाल्लाह इस साल तो अच्छा, हमारे ये पास- कौन सी नस्ल है आपके पास? ये है पंजाब की है, देसी नस्ल है। अच्छा, हाँ, अब लग बच्चा है, 2 दांत 4 दांत? अभी 2 दांत हो रहा है, ये अगले साल का है। अच्छा, ये 2 दांत है जी, अभी छोटे छोटे 2 दांत। नाज़रीन देख सकते हैं, ये 2 दांत का है तो ऐसा है, और अगले साल इंशाल्लाह दिखाएंगे आपको, तो ये शायद मुझसे भी ऊंचा हो जाए, अभी तो बराबर है। चलिए जमील भाई दिखाइए अपना और कैसे जानवर हैं। तो नाज़रीन दिखाता हूँ आप यहाँ कैसे जानवर हैं। आपने बहुत कैटल देखे, बहुत जानवर देखे, तो डीके आज डीके भी देखिएगा।